पटना हाईकोर्ट ने कंप्यूटर ऑपरेटर सम टाइपिस्ट के लिए 48 पोस्ट रिलीज कर दिया है। बिहार के स्टूडेंट के लिए बड़ा मौका है गवर्नमेंट जॉब पाने का। टाइपिस्ट एंड कंप्यूटर नॉलेज वाले कैंडिडेट्स के लिए बेस्ट चांस है इस बार। रिक्वायरमेंट ओवरव्यू। ऑर्गेनाइजेशन पटना हाईकोर्ट पोस्ट ने में कंप्यूटर ऑपरेटर कम टाइपिस्ट। एडवर्टाइजमेंट नंबर PHC 02/2026। टोटल वैकेंसी 48 पोस्ट है। अप्लाई मोड ऑनलाइन रहेगा। ओके, वाई दिस जॉब इज इम्पोर्टेंट। हाई कोर्ट में जॉब मिलना बहुत रिस्पेक्टफुल होता है। ओके, ये बात समझ लो। सिक्योर फ्यूचर और स्टेबल सैलरी रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में स्ट्रॉन्ग कैरियर ऑप्शन होगा तुम्हारा। 13 अप्रैल 2026 को नोटिफिकेशन आया था। 17 अप्रैल 2026 को अप्लाई स्टार्ट डेट थे, यानी आज से तुम ऑनलाइन भर सकते हो इसको। 16 मई 2026 को लास्ट डेट है, यानी 16 मई 2026 से पहले इस फॉर्म को भर लो। 19 मई 2026 को फी पेमेंट का लास्ट डेट है। ठीक है, और लेटर नोटिफिका कुछ और एग्जाम डेट आएगा तो मैं तुमको बता दिया करूंगा। वैकेंसी डिटेल। कंप्यूटर ऑपरेटर सम टाइपिस्ट के लिए 48 पोस्ट है। ठीक है, ये ग्रुप सी कैटेगरी वैकेंसी में आता है और बिहार स्टूडेंट के लिए स्ट्रॉन्ग अपॉर्चुनिटी है इस बार। ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। ग्रेजुएशन इन एनी स्ट्रीम फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। सबसे क्वालिफिकेशन सबसे पहले तो ग्रेजुएशन होना चाहिए। ठीक है, और 6 मंथ का कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर कंप्यूटर से डिप्लोमा होना चाहिए। और टाइपिंग स्किल रिक्वायर्ड है क्योंकि ये टाइपिस्ट का ही जॉब है। इंग्लिश टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड पर मिनट। ठीक है, और हिंदी टाइपिंग का स्पीड है 30 वर्ड पर मिनट। ठीक है, ऑफिशियल नोटिस में अभी क्लियर नहीं है। हिंदी टाइपिंग फॉन्ट डिटेल ऑफिशियल नोटिस में अभी क्लियर नहीं है। यूजुअली मंगल फॉन्ट यूज होता है हिंदी टाइपिंग में। कीबोर्ड इन स्क्रिप्ट रिमिंगटोन हो सकता है। ठीक है, या फिर तुम दोनों प्रैक्टिस कर सकते हो। एज लिमिट क्राइटेरिया। मिनिमम एज 18 साल होना चाहिए और जनरल मेल का 37 साल। फीमेल OBC EBC का 40 साल। SC ST का 42 साल। एप्लीकेशन फी स्ट्रक्चर। ऑफिशियल डिटेल फी नोटिफिकेशन में कंफर्म होगा। ठीक है, एक्सपेक्टेड ऑनलाइन पेमेंट मोड डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, UPI। एग्जाम सब्जेक्ट जनरल नॉलेज, जनरल इंग्लिश, जनरल हिंदी, कंप्यूटर नॉलेज, रीजनिंग, बेसिक मैथ। सिलेक्शन प्रोसेस, स्टेप टू सक्सेस। रिटन एग्जामिनेशन एक कंप्रेसिव टेस्ट ऑफ नॉलेज। टाइपिंग टेस्ट होगा। ठीक है, उसके बाद तुम्हारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो जो डॉक्यूमेंट मैंने बताया है। एंड फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगा जिसमें तुम्हारा नाम हो सकता है अगर तुम मेहनत किए होगे तो। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट, ग्रेजुएशन सर्टिफिकेट चाहिए, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट चाहिए, साथ में आधार कार्ड भी रहना चाहिए और फोटो एंड सिग्नेचर, और साथ में जाति सर्टिफिकेट रहना चाहिए। हाउ टू अप्लाई ऑनलाइन। सबसे पहले तुम विजिट करो मैं इसके मेन वेबसाइट पे। मैं टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा कैप्शन में, डिस्क्रिप्शन में, तुम जाके ज्वाइन कर लेना। रजिस्ट्रेशन करो, क्रिएट ए न्यू अकाउंट या फिर लॉगिन। पहले से अगर तुम्हारा न्यू अकाउंट बना हुआ होगा तो तुम लॉगिन कर लो। फिल एप्लीकेशन फॉर्म, एक्यूरेटली कंप्लीट ऑल रिक्वायर्ड डिटेल। जो जो उसमें डिटेल तुम्हारा मांग रहा है वो भर दो। अपलोड डॉक्यूमेंट, अटैच स्कैन कॉपीज ऑफ नेसेसरी सर्टिफिकेट एंड फोटो।
फी पेमेंट एंड सबमिट, लास्ट में तुम अपना फी पेमेंट करो इस फॉर्म का एंड लास्ट में सबमिट कर दो। स्टेप। ऐसे ही बिहार गवर्नमेंट जॉब और हाई कोर्ट अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में लिखो हाई कोर्ट, अगर नेक्स्ट कोई अपडेट आता है इससे रिलेटेड ताकि तुम्हारे पास वीडियो तुरंत पहुंच पाए। और मेरे टेलीग्राम चैनल में तुम ज्वाइन हो जाना, क्योंकि वहां पे मैं ब्लॉग डालता हूं इससे रिलेटेड और वहां पे सबसे पहले डिटेल आता है।